मुंशारी से अब जौलजीबी जा रहा था। रास्ते में एक बहुत ही सरप्राइजिंगली एक वाटरफॉल मिला है मुझे, जो कि बिल्कुल रोड के बीचों बीच है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये पीछे रोड है और इसके साइड में ये वाटरफॉल है और बहुत ही शानदार वाटरफॉल है। देखिए, मतलब इधर से आप चाहें तो देख सकते हैं, जैसे कि ये पूरा रोड है, रोड में आप जा सकते हैं और साइड से वाटरफॉल है, वाटरफॉल का लोग दिखा सकते हैं। ये वाटरफॉल मटकोट से करीब करीब 4 किलोमीटर और आगे पड़ेगा जौलजीबी की तरफ जाते समय। तो जब भी आप इधर आएँ तो इस वाटरफॉल को ना भूलें, बहुत ही शानदार नज़ारा है। आइए थोड़ा सा पानी का लुत्फ उठाते हैं हम भी। काफ़ी ठंडा पानी है, जून की गर्मी में और क्या चाहिए। तो आइए चलते हैं।